शबाना रफ़ीक सात बच्चों की मां हैं बच्चों की पैदाइश में मुनासिब वक्फा ना रख पाने से इनकी जस्मानी सेहत भी मुतासर हुई और बढ़ती हुई घरेलू ज़िम्मेदारियों ने जहन भी परेशान कर रखा है आज वो ख़ानदानी बंदी के मरकज़ में मानिया हमल के बारे में मालूम लेने आई हैं मियाँ नहीं मान रहे थे लेकिन मैं अपनी मर्जी से आई हूँ ताकि मियाँ को भी ना पता चले घर में लड़ाई झगड़े भी ना हो और मेरे बच्चों के दरम्यान वक्फा भी हो जाए लेकिन आगे से मैं बच्चे पैदा नहीं करना चाह रही हूँ पाकिस्तान में अब भी ख़ानदानी बंदी पर बात करना मायूब समझा जाता है सेवेंटी परसेंट पॉपोलेशन जो है वो एनीमिया का शिकार है और इसमें औरतें सबसे ज़्यादा सफ़र कर रही हैं और जब उनके अंदर हार्मोनल चेंजेस आते हैं तो उनको डाइट जो है हमारे मुल्क में औरतों को कम न्यूट्रिशियस दी जाती है एज़ कंपेयर टू हमारे लड़कों को तो हमारे यहाँ जो है ना की बहुत ज़रूरत है ताकि वो अपना फ़ैसला खुद कर सके मेरी शादी ना छोटी उम्र में हो गई थी ना मुझे इन बातों का इतना पता था वक्फे वगैरह के बारे में ना मेरे मियाँ को कुछ पता था इस बारे में ना मेरे मेके में कोई इस तरह की बातें हुई थी शर्म की वजह से ना भाभीियों के पास ना माओ के पास इस तरह की कभी बातें नहीं की थी पाकिस्तान में जिचगी के दौरान माओ की अमवाद की शराह में 10 सालों के दौरान मुसलसल कमी आई है आलमी इदारे सेहत के मुताबिक पाकिस्तान में हर एक लाख माओ में से एक सौ चालीस हमल और जिचगी के दौरान पेचीदगी के बाईस मौत के मुँह में चली जाती हैं। आलमी औस्त दो सौ ग्यारह हैं। तोलीदी उम्र में एक औरत से पैदा होने वाले बच्चों की औस्त शराह तीन अशारिया छः है जो दो अशारिया चार की आलमी औस्त से ज्यादा है पाकिस्तान में औसतन हर शादी शुदा जोड़ा एक बच्चा बिना मनसूबाबंदी के पैदा करता है इसकी सबसे बड़ी वजह मान्यामल तरीकों तक महदूद रसाई है मुल्क में इस वक्त आबादी के कंट्रोल की कोई मुन पॉलिसी नहीं है महकमे बहबूद आबादी पंजाब उमय कराम और मसाजिद के खतीबों को साथ मिला रहा है मकसद बच्चे कम ही अच्छे का पैगाम देना नहीं बल्कि ये समझाना है कि वसाइल के, के मुताबिक खानदानी मंसूबा बंदी की जाए नेशनल पॉलिसी बना रहे हैं हाउ टू मैनेज देशन जब ये पॉलिसी बन जाएगी तो फिर उसके बाद तमाम डिपार्टमेंट्स को पता होगा कि उन्होंने क्या करना है इसके अंदर बड़ी सख्त सज़ाएँ होंगी चाइल्ड लेबर के ऊपर ताकि ठीक है आप करें शौक से छः बच्चे पैदा करें उनको पालें अगर आपने उनसे काम लेने की कोशिश की तो आप भी जेल में जाएंगे और जिसके घर में वो बच्चे जाके एम्प्लॉय होंगे वो भी जेल में जाएगा बढ़ती आबादी का मतलब ख़ुराक तालीम सेहत रोजगार और इंफ्रास्ट्रक्चर जैसी ज़रूरियात में मुसलसल इजाफा है जिसकी वजह से वसाइल और ज़रूरियात के दरम्यादम तोजुन पैदा हो जाता है इसकी एक मिसाल ये है कि उन्नीस सौ इक्यावन में मुल्क में फ़ीकस पाँच हज़ार तीन सौ मकब मीटर पानी दस्याब था दो हज़ार सत्रह में ये कम होकर फीकस आठ सौ साठ मकब मीटर रह गया है